मम्मी मुझे एक खिलौना चाहिए, तुम एक खिलौना बना दो ना जल्दी से। हाँ छोटे, क्यों नहीं, रुको तुमको अभी बना देता हूँ। ये लो तुम्हारा खिलौना हो गया, ये लो। मम्मी मुझे इससे भी अच्छा एक खिलौना चाहिए, मुझे दो ना। क्या अभी नहीं है, मेरे पास अभी कम है, तुम जाओ यहाँ से। अरे यार। अरे यार ये क्या, मैं जल्दी से बहन के लिए कुछ ना कुछ जल्दी से बना लेता हूँ। और गाइस आप लोग वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। अब मैं इस कार्ड को जल्दी से काट लेता हूँ। ये तो काटना हो गया, अब मैं इसको जल्दी से ठोक लेता हूँ। यहाँ पर भी इसको ठोक लेता हूँ। ये तो हो गया, अब मैं इस रॉड को यहाँ पर दे देता हूँ और इसको चक्का को भी लगा देता हूँ। लेकिन दोस्तों मैं इतना मेहनत करके इस खिलौना को तैयार कर रहा हूँ, आप लोग जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब लोग मिलकर सब्सक्राइब कर दो। दोस्तों ये गाड़ी तो होने वाला है। अब मैं इसको चक्का को भी ठीक से लगा देता हूँ और इसको सीट को भी लगा देता हूँ। और दोस्तों पार्ट 2 देखने के लिए आप सब लोग मिलकर जल्दी